आज हर दूसरा इंसान कमजोरी, सर्दी खांसी और थकान से परेशान है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि सोमी आयुर्वेदा कंपनी का ये च्यवनप्राश आपकी इन सारी समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर देगा। सोमी आयुर्वेदा कंपनी इस च्यवनप्राश को बहुत ही शुद्धता और अनुभव के आधार पर तैयार करती है। यह शुद्ध और पारंपरिक च्यवनप्राश ताज़े आंवले, देसी घी और 40 से ज़्यादा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को घंटों की मेहनत लगाकर सही विधि से पकाकर बिना किसी केमिकल और मिलावट के बनाया जाता है। ये च्यवनप्राश इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है, कमजोरी दूर करता है, बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सबके लिए फ़ायदेमंद है। जो लोग बार बार बीमार पड़ते हैं उनके लिए ये किसी वरदान से कम नहीं है। ये कोई आम च्यवनप्राश नहीं है, ये वो च्यवनप्राश है जिसकी आज देश भर में डिमांड बहुत हाई है। और ये देखिए, ये हमारे रोज़ के ऑर्डर्स में से कुछ ऑर्डर हैं। अगर आप भी अपने परिवार के लिए एक शुद्ध असरदार च्यवनप्राश चाहते हैं तो अभी ऑर्डर करें सोमी आयुर्वेदा च्यवनप्राश।